हाय माय ब्यूटीफुल पीपल, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज के वीडियो में हम इस हेयर स्टाइल टूल का कंप्लीट यूज़ दिखाएंगे, कंप्लीट ट्यूटोरियल। मुझे पता है आप लोगों ने मुझे बहुत पहले बोला था ये वीडियो बनाने के लिए, बट बेटर लेट देन नेवर। सो हियर वी गो। मैंने अपने बाल अच्छे से वॉश कर लिया है, लाइक शैम्पू, कंडीशनर एंड एवरीथिंग। आई हैव माई सीरम विथ मी ऑल्सो, बट अभी मैं इसका यूज़ नहीं करूँगी। आई शो यू व्हेन टू यूज़ योर सीरम। फ्यू थिंग्स अबाउट दिस प्रोडक्ट इज दिस इज कॉल्ड लाइक 3-in-1 हेयर स्टाइलर। तो सब लोगों को एक क्वेश्चन था कि इसको 3-in-1 क्यों बोलते हैं, क्योंकि इसमें 2 ही टूल्स आते हैं, राइट। तो ये वाला जो है दिस इज यूज टू ब्लो योर हेयर, कि इसमें ये बेसिकली ड्रायर है, ठीक है। ये बस ड्राई करेगा और कुछ इसका काम नहीं है, ये ड्राई करता है ना। ये जो है ये 2 काम करता है। ये करेगा आपका हेयर स्ट्रेट एंड वॉल्यूमाइज वट एवर यू लाइक। तो दोनों का अलग अलग तरीका होता है। आई एम गोना शो बोथ ऑफ द वेज। मैं अपने बालों को दोनों साइड में इक्वली डिवाइड कर रही हूँ। सो ये बेसिकली ऐसे डिटैच होके आता है। वट यू हैव टू डू इज, अगर आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे एक है लॉक का साइन, एक है अनलॉक का साइन। तो आपको बेसिकली क्या करना है, इसको आपने ऐसे पुट करा एंड लॉक। टू अनलॉक दिस यू हैव टू प्रेस दिस बटन, मूव दिस टू द अनलॉक साइन एंड पिक दिस अप। इजी। अगर आप यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे पूरा लो टू हाई का ऑप्शन है। देयर इज अ कूल ऑप्शन टू, अगर आप अपने बालों पे हीट नहीं देना चाहते हो तो यहाँ पे कूल ऑप्शन भी है। I'm gonna put this on high and dry my hair. Already semi dry हो चुका है. We're gonna do this side and then we will apply the serum. Now मेरे पूरे बाल सेमी ड्राई हो चुके हैं. Now we are gonna apply serum. For serum I like to use this Jove's herbal hair serum. For some reason I really love this serum. मेरे बाल बहुत ज़्यादा ड्राई नहीं है बट फ्रीजी है. मेरा स्कैल्प ऑयली है बट मेरे हेयर बहुत ज़्यादा फ्रीजी है. तो ये जो सीरम है ये बहुत इंस्टेंटली मेरे बालों में शाइन भी लाता है, प्लस कीप्स माय हेयर वेरी हेल्दी. आई वुड से इट डजंट लुक फ्रीजी एट ऑल. सीरम एप्लीकेशन इज ऑल डन, बट अगर आपको अभी एकदम प्रॉपर ब्लो ड्राई और स्ट्रेट लुक नहीं चाहिए, गो विद द ड्रायर हेयर एंड अपने बालों को पूरा ड्राई कर लीजिए. बट व्हाट आई लाइक टू डू, जब मुझे प्रॉपर ऐसे स्ट्रेट या फिर वॉल्यूम वाला ब्लो ड्राई इफेक्ट चाहिए, नाउ आई गो टू दिस टूल. अभी मेरे बाल सेमी ड्राई है. सेमी ड्राई के बाद आई गो टू दिस वन. वी आर गोना अटैच दिस वन एंड प्लीज़ बी केयरफुल. जब आप इसको यूज़ कर लेते हो, ये वाला जो पोर्शन है, बस ये वाला, ये बहुत हीटेड अप हो जाता है, तो केयरफुली इसको रिमूव करें. नाउ इसको अटैच करना है. सेम, डन. Now we are going to use the high option and use this. What I like to do is I like to start taking sections from here. It's your choice. आप कोई दूसरे ब्रश से पहले डिटेंगल करके फिर आप ब्लो ड्राई यूज़ कर सकते हो, बट आई डायरेक्टली यूज़ दिस वन बिकॉज ये खुद से भी डिटेंगल कर देता है. Now what I have done here is मैंने बस इसको straight down करा है. No other like curves or nothing. मैंने इसको straight लेके गई हूँ. तो मेरे बाल अगर आप देखोगे तो ये बहुत straight set हो रहे हैं. अगर आपको straight चाहिए बाल तो use this like a normal comb that you use at home. इसको just comb down कर दो and it will look something like this. Look at this side and look at this.
सो ये आपको बहुत ऐसे स्ट्रेट लुक दे देगा। बट नाउ अगर आपको थोड़ा सा वॉल्यूम चाहिए, नाउ आपको क्या करना है वो मैं दिखा रही हूँ और ध्यान से देखना। Now see this. You see this volume in the end? Yeah, this is what you can get from this, and you can get the straighter version too. So this is what I have done. Now without the sound of this, I'm gonna explain how I did this. बालों के ऊपर पहले मैंने ब्रश रखा है, देन ऐसे इसको करके ऐसे छोड़ देना है। देन आपको ये ऐसे घुमाओ एंड राउंड, फिर खींचो अपने से दूर, ठीक है, खींचो एंड राउंड, फिर से खींचो एंड राउंड, हल्का सा और खींचो, फिर से हल्का सा राउंड, पूरा घुमा नहीं लेना है ऑफकोर्स, फिर बाल यहाँ पे टैंगल हो जाएंगे। तो धीरे धीरे छोटे छोटे सेक्शन लेके अगर आप प्रैक्टिस करोगे तो ये चीज़ भी आपके लिए बहुत ईजी हो जाएगी, लाइक जस्ट दिस। ओके, फिर इसको धीरे धीरे रिमूव करोगे तो it will look something like this. See, so pretty. So you're gonna do another section, और अभी और ध्यान से देखना। Now if you have time and you want to work precisely like this and have like this kind of curl, then take a small section and work through your way till the end. और अगर आपके पास ज़्यादा टाइम नहीं है and you just want to be like finished quickly, what you can do is take a big portion of your hair and do it instantly. Now I have gotten a hair cut जिसमें मेरे बाल अभी वॉल्यूम अगर आप ऐसे देखोगे, बिकॉज लेयर है तो वॉल्यूम अगर आप देखोगे काफ़ी कम है। अगर आपके बालों का जो वॉल्यूम है वो बहुत ज़्यादा है, स्टिल यू कैन टेक एटलीस्ट दिस मच पोर्शन लाइक वंस, ठीक है, क्योंकि अगर आप ब्रश का साइज़ देखोगे तो ब्रश का साइज़ बहुत बड़ा है, तो एक टाइम पे आप इतना पार्ट ईजीली कर सकते हो। सो आई एम गोना डू दिस होल पार्ट इन वन गो। बट सबसे पहली जो चीज़ मैं करूँगी, थोड़ा सा जो फ्रंट वाला पार्ट है, ये वाला पार्ट, ये पार्ट हम छोड़ देंगे, ये पीछे वाला जो एरिया है इसको हम ब्लो ड्राई करेंगे। जस्ट लुक एट दैट, यहाँ मेरा बहुत प्रॉपर लेयर है तो यहाँ पे ज़्यादा ये ब्लो ड्राई अच्छे से समझ में आ रहा होगा। यू गाइस कैन सी, सो प्रिटी, इट जस्ट गिव्स अ सलोन वाला इफेक्ट। ये साइड मैं ऑफ कैमरा करने वाली हूँ एंड देन हम ये दोनों साइड एकदम लास्ट में करेंगे। नाउ दैट वी हैव डन बोथ साइड्स ऑफ दिस, द फ्रंट पार्ट इज द वन दैट वी आर गोना डू नाउ। यहाँ से इतना पोर्शन लेना है, यहाँ से इतना। now I'm gonna look a little bit crazy but don't laugh at me. अगर आपके और छोटे बैंग्स हैं it will look more beautiful. Look at this.
ऐसा नहीं लग रहा कि मैं अभी जस्ट सैलून से आई हूँ. सी, look at my hair. I'll put a before and after for your comparison, but just look at this. I did this in front of you guys. अगर अब भी कोई डाउट है इस प्रोडक्ट के रिगार्डिंग, देन लेट मी नो इन द कमेंट सेक्शन. आई वुड बी हैप्पी टू हेल्प. देयर इज़ नो डैमेज बिकॉज इससे इतनी ज़्यादा हीट नहीं निकलती, बट स्टिल इट डज योर वर्क एंड कुछ मिनट में ही करता है. तो आई थिंक दिस इज़ द बेस्ट थिंग दैट आई हैव एवर परचेस्ड. So yeah, let me know what you guys think and love you guys. Bye.